सभा का सीना असमान से लगा कर दिया सभा का सीना
हमें सकीना सलात नियत नवा तमाम हो, हमाम में खुशबू के दायरे को तमाम किरणों का सारे काम हो, सभी समर्पण को कहीं हो गुलाब गुलना का आसमान हो, हर एक कोमल कमल उछाले कहीं कहीं का जिक्र फिरा हो, चमक के सीने पर हंसने गुल का निशान का अंदाज से गए शाम हो, हर एक सरदा बने सितारा हर एक सितारा गोलक निशान हो, सभी समंदर हो गए उनकी अंजुमन सजाओ दिलों में अपना अपने जमा हो, मैं अपने तलबों को आपके तौसर से मुझे देखूं तो इम्तिहान हो, घरों में तस्वीर दिमाग दिमाग सब तो काम है फिक्र में आसान हो, अगर ये सब कुछ मिले तो मैं बेशक इच्छा है मैं लिखूं मैं आपकी तकदीर को अपनी बलकों से फिर गलत से हुसैन लिखूं हुसैन काबे आया ये पैगा गुरु से कामा मेरा खजाना हुसैन काबे जमीर जमतम कबीर तौसर करम निशाना अरे अरे मौत हमको ना आए जब तक न दिखाए रब
لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين طه وياسين شفيع المرسلين إمام الحرمين والقبلتين وزير لنا في الدارين صاحب طه وحسين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين مولانا ومولى الثقلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيبنا وحبيبنا وكريمنا وإمامنا وملكنا ومقيسنا وأولنا وأوسطنا وآخرنا وكلنا حضور جناب ابو القاسم حسین احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم و اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین الغر المجاہدین و اصحاب المتقین المنتخبین المنتجبین و لعنة اللہ علی اعدائهم اجمعین من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الحميد والمحكم في كتابه المجيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله المولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ایک بار دیگر درود پڑھے سب مل کر محمد والے محمد اللہ عزیزان گرامی قدر و برادران ملت اسلامیہ بندگان توحید و عاشقان رسول و آل رسول گدایان دربار حضور مولا آپ سب کے جذبہ ایمانی کو زندہ و سلامت رکھے اللہ کی رضا اہل بیت علیہ السلام کی عطا جناب سیدہ کا حکم آپ مومنین کی محبتیں محترم وسیم بھائی اور علماء جتو ان کا اخلاص خلوص یہ ساری چیزیں جب مشترکہ طور پر ایک جگہ جمع ہو گئی تو میں آپ کے روبرو آ گیا. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کو تک آواز کلیئر آ رہی ہے ورنہ مجھے ذرا مائک ڈسٹرب معلوم ہو رہا ہے اس لیے کہ تین لگا ہوا ہے. میں اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں ایک صلوات پڑھ لیں. یہ آندھرا پردیش کے ضلع چتور کے اس علاقے میں عباس نگر میں یہ میری پہلی حاضری ہے اور یہ میرا پہلا خطاب ہے. اچھا جن لوگوں نے اب تک مجھے سن رکھا ہے وہ تو جانتے ہی ہیں, جنہوں نے اب تک نہیں سنا ان کے لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ عباس نگر والوں میرا بچپن سے ایک مزاج رہا ہے. میں پاکستان میں پڑھنے کا عادی ہی نہیں ہوں, میں کان میں کان وجہ ہے نا ہم نے اپنے رہبروں کو پاکستان سے نہیں پایا ہے,
हमने जिसे भी पाया है उसे मैदान से पाया है। हमने नबी को पाया तो बद्र के मैदान से, अली को पाया तो मदीन के मैदान से, फातिमा को पाया तो मुवाहिदे के मैदान से, हसन को पाया तो सिद्दीक के मैदान से, हुसैन को पाया तो कर्बला के मैदान से। बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए मेरे सामने कि सारे मैदानी लोग बैठे हैं, कर्बलाई लोग बैठे हैं। इसलिए अब्बास ने फरमाया तो मेरा एक मिजाज है, मैं तकरीर हमेशा कर्बलाइयों के बीच करता हूँ और बुलाइयों के बीच नहीं करता। मेरे सामने कर्बलाई बैठा है। मैंने आज के इस मुकद्दस और मुअज्जज इज्तिमा के लिए कुरान मजीद की जिस आयत वाफी हिदायत की तिलावत का शरफ हासिल किया और सरनामा कलाम में जिसे मौजू गुफ्तगू करार दिया, परवरदिगार आलम अपनी हमीद में एक सलावत पढ़िए मोहम्मद। परवरदिगार आलम अपनी मुकद्दस किताब कुरान मजीद कुरान हमीद में इरशाद फरमा रहा है, بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اي ایمان والو پوری طاقت پاک نگر والو اللہ کہہ رہا ہے يا ايها الذين امنوا اي ایمان والو اللہ ایمان والو کہہ کر پہلے ہی بتا چکا ہے کہ اللہ کا خطاب ایمان والوں سے ہے بے ایمانوں سے نہیں ہے۔ ارے بھائی تو ہی کہہ رہا اللہ خطاب ایمان والوں سے کر رہا ہے اور مومنین عباس نگر پورے قرآن کے 114 سوروں میں 86 سورتیں مکی ہیں، 28 سورتیں مدنی ہیں، یعنی 86 وہ سورے ہیں جو اللہ نے مکے میں اتارے اور 28 وہ سورے ہیں جو اللہ نے مدینے میں نازل کیے۔ اب چاند اور سورج دشمن کا اگر بھی دیکھو تو وہ 86 سورے جو اللہ نے مکے میں اتارے ان میں اللہ نے ایک جگہ بھی نہیں کہا یا ایوہ الذین آمنو، مگر جو 28 مدنی سورے ہیں جو اللہ نے مدینے میں نازل کیے اللہ نے ہر جگہ میں الگ الگ جگہ میں فرمایا یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو، یعنی اللہ قرآن میں ہی بتا رہا ہے کہ دیکھو مکے میں اسلام تھا مدینے میں ایمان تھا۔ اچھا مجھے ایسی مجلس پسند ہی نہیں آتی جہاں ناراضی سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو بھائی 1400 برس پہلے
अल्लाह ने यह आयत उतारी थी और अल्लाह ने कहा था ईमान वालों सच्चों के साथ हो जाओ। इस आयत को नाजिल हुए 14 सितंबर हो गए। मैं पूछूंगा मुसलमानों, अल्लाह ने 1400 बरस पहले कहा था कि सच्चों के साथ हो जाओ, तो क्या 1400 बरस बाद आज सारे मुसलमान सच्चों के साथ हो गए? तो कीजिएगा, क्या सारे मुसलमान सच्चों के साथ हो गए? सारे मुसलमान सच्चों के साथ नहीं हुए। अगर सब सच्चों के साथ हो गए होते तो आज मुसलमानों में 73 फिरके न होते। सारे फिरके आज मुसलमानों के सच्चों के साथ हो जाओ।
जायजा वालों, अरब में एक जगह थी नजरान, जैसे हिंदुस्तान में एक जगह है अब्बास नगर, तो नजरान अरब में एक मकान था जहां ईसाई रहते थे। ईसाइयों के पादरी मेरे नबी के पास आए बहस करने के लिए। अच्छा, ईसाइयों का पिता क्या है? ईसा इब्नुल्लाह है, अल्लाह के बेटे। इस्लाम का पिता क्या है? ईसा अब्दुल्लाह है, अल्लाह के बंदे। नबीउल्लाह है, अल्लाह के नबी। अब ये पादरी आए मेरे नबी से बहस करने और कहने लगे कि आप बताइए कि किस दलील पर आप हमारे नबी ईसा अलैहि सलाम के हो, जिनको हम अल्लाह का बेटा मानते हैं, आप किस दलील पर ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बंदा मानते हैं? तवज्जो, मेरे नबी ने पहले जवाब नहीं दिया, मेरे नबी ने काउंटर सवाल किया। अरे तवज्जो करना जवानों, आज तुमसे जब कोई मौलवी पूछता है कुछ सवाल करता है तो मेरा जवान फौरन जवाब देने पर आमादा हो जाता है, फौरन जवाब देने लगता है। नहीं, पहले जवाब ना देना, पहले दुश्मन के सवाल की धज्जी उड़ा देना, पहले सवाल पर ही काउंटर सवाल करना। मेरा मेरे जवानों से मुफ्ती पूछता है ना, ये आजादारी कहां से आ गया, ये ताजियादारी कहां से आया, ये जुलूस कहां से आया, ये मातम कहां से आया, ये फर्ज़ अदा कहां से आई, ये अलम कहां से आया, ये आशुरखाना कहां से आया। तब मेरा जवान फौरन जवाब देने लगता, नहीं पहले जवाब ना देना, पहले काउंटर सवाल करना। वजह यह है कि अल्लाह पहले करने वालों से नहीं पूछता, अल्लाह पहले इनकार करने वालों से पूछता है। अरे तवज्जो तवज्जो तवज्जो, अल्लाह पहले ना करने वालों से पूछता है। दलील क्या है? अल्लाह ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, सारे फरिश्ते सजदे में चले गए इल्ला इब्लीस, सिवाय शैतान के। तो अल्लाह ने फरिश्तों से नहीं पूछा कि तुमने सजदा क्यों किया, अल्लाह ने शैतान से पूछा तुमने सजदा क्यों नहीं किया। अरे तवज्जो कीजिएगा, तो अल्लाह हमसे बाद में पूछेगा आजादारी क्यों किया, पहले मुफ्ती से पूछेगा तुमने फतवा क्यों दिया। कभी कुरान से दलील दी,
मेरे नबी ने आसमान की तरफ देखा, देखकर कहा परवरदिगार को क्या करूं। अल्लाह ने फौरन आयत भेजी, फकुल ताले न दो अपना ना वादना दो वनिशाना वनिशा दो वान को खना वान को खतो सुम्मा नबाई फरज अल्लाह ने तल्ला ही अलल काजबी। ऐ मेरे नबी इनसे कहो लाएंगे अपने बच्चों को, हम अपने बच्चों को लाएंगे, लाएंगे अपनी औरतों को, हम अपनी औरतों को लाएंगे, लाएंगे अपने नफ्सों को, हम अपने नफ्सों को लाएंगे। जो झूठा होगा उस पे अल्लाह की लानत होगी। साहबे रसूल हजरत साद इब्ने अबी वक्कास फरमाते हैं, जब बात बच्चों की आई तो नबी ने किसी और के बच्चों को नहीं लिया, अली के दो बच्चों को लिया।
परवरदिगार तू तो आलिमुल गैब है, तो होने से पहले होने को जाने वो है खुदा। मैंने कहा परवरदिगार तुझे तो पता था जब बात बच्चों की आएगी तेरा नबी तो बच्चों को लेकर जाएगा, जब बात औरतों की आएगी तेरा नबी एक औरत को लेकर जाएगा, जब बात जानों की आएगी तेरा नबी एक अली को लेकर जाएगा। तो तूने आयत में जमा का सिला क्यों रखा? तब तो जमा का सिला यानी नबी को इजाजत थी कि वो कई बच्चों को लेकर जा सकते थे, कई औरतों को लेकर जा सकते थे, कई जानों को लेकर जा सकते थे, मगर जब बात बच्चों की आई तो बच्चों को लिया, औरतों की आई तो एक औरत को लिया, जानों की आई तो एक अली को लिया। अल्लाह ने कहा तू समझा नहीं, अगर आयत में जमा का सिला ना होता तो बाद में मौलवी कहता वो तो हम भी जाना चाहते थे, मगर क्या करे आयत में गुंजाइश नहीं थी। तो बात गए उनको मेरा सलाम, हम क्या करे आयत में गुंजाइश नहीं थी। अल्लाह बता रहा है देखो गुंजाइश है, मगर तुम इस लायक नहीं हो कि पंजतन के साथ जा सको। अच्छा अब मेरा नबी निकला, तो आज बहुत से मैंने हुसैनियों से ये मनहूस मुफ्ती पूछता है ना पंजतन क्या है, आज मैं तुम्हें बताता हूँ पंजतन कौन है। नबी घर से अकेले निकले एक तन, नबी के साथ अली निकले दो तन, अली के साथ चेहरा निकली तीन तन, फातिमा के साथ हसन निकले चार तन, हसन के साथ हुसैन निकले पंज तन। अल्लाह अकबर, पंज तन का काफिला। अच्छा डिजाइन कैसा है काफिले का? डिजाइन देखना जवानों मेरी तरफ, काफिले का डिजाइन कैसा है? आगे आगे नबी उंगली पकड़े इमाम हसन, कोट में है इमाम हुसैन, नबी के पीछे है फातिमा ज़हरा, फातिमा के पीछे है अली अबू तलाब। अरे नहीं पहुंचा पास नजर, मैं जुमला बदल कर कह दूं, आगे आगे नबियों का सरदार, उंगली पकड़े जन्नत का सरदार, मनहूस चेलों के उकसाने पर उकसा जाते हैं। अरे आया आया
मगर ये बेवकूफ नहीं थे, ये चालाक उस्ताद थे। इन्होंने कहा नहीं, अब हम इनसे बहस नहीं करेंगे। तो चेलों ने कहा वजह क्या है? तो पादरियों ने कहा वजह यह है कि मुसलमानों के रसूल आज अपने साथ जिन लोगों को लेकर आ रहे हैं, इनके चेहरे के नूर के जलाल को देखकर पता चलता है कि अगर ये पहाड़ की तरफ इशारा कर दे तो पहाड़ का सीना फट जाए, पहाड़ जल जाए। पादरियों को समझ में आ गया कि अहले बैत के मुकाबले में गए तो सबके सब जल जाएंगे। मैंने कहा अफसोस तो इसी बात का है कि पादरी के समझ में आ गया, मौलवी के समझ में चेहरे कुत्तों में तब्दील हो जाते। अरे नहीं पहुंचा मेरा महीना, तुम भी बड़ा इम्तिहान लेते हैं और चाहते हो कि हर चीज में खोल खोल कर पढ़ूं। मैं तो यूं भी खोलने में बदनाम हूं, चलो खोल खोल कर पढ़ता हूं। क्या होता, चेहरे मस हो जाते, इंसान के चेहरे कुत्तों जैसे हो जाते। अच्छा दलील दूं, कोई जंग याद आ रही है? जंगे खंडक, पूरी जंग नहीं पढ़ूंगा, कुछ इशारे करके गुजरूंगा। क्या हुआ? का हजरत सलमान फारसी साहब ये जब ये मंजर देखा कि दुश्मन तादाद में बहुत ज्यादा है, तो नबी से कहने लगे आका क्या ये बेहतर नहीं होता कि उनके और हमारे दरमियान खंदक खोल दी जाए। खंदक किसको कहते हैं जवानों? बड़े बड़े गड्ढों को कहो कहो, ताकि जब दुश्मन के और हमारे बीच खंदक गड्ढे बना दिए जाएंगे तो वहां का लश्कर इधर नहीं आ पाएगा। तवज्जो, मगर मैं ध्यान करूं कि तारीख लिखने वालों ने लिख दिया कि किसी ने पतली सी जगह छोड़ दी थी। आपको पतला आदमी कौन था ये तारीफ में तलाश करना। मिंबर से हर जुमले पतले आदमी का नाम नहीं लिया जाता। तवज्जो, पतली जगह छोड़ी किसी? तवज्जो, क्या हुआ? कहा दुश्मन के लश्कर का सबसे बड़ा पहलवान आमिर इब्ने अब्दाल उधर से इधर आ गया लश्कर इस्लाम की तरफ और आकर ललकारने लगा, मुसलमानों को चैलेंज करने लगा। मुसलमानों, तुम्हारा यह अकीदा है कि मैदाने जिहाद में मर जाओ तो शहीद और अगर दुश्मन को मार दो तो गाजी, और दोनों सूरत में जन्नत तुम्हारी, मरे शहीद हुए तब भी जन्नती, मार कर गाजी बनोगे तब भी जन्नती। तो आमिर कहने लगा मैं जन्नत का सौदा करने आया हूं, आकर मुझे मार दो,
मार कर राजी बन जाओ फिर भी जंगल चले जाओ, और या तो मेरे हाथ से मरकर शहीद हो जाओ तब भी जंगल चले जाओ। आओ सौदा करने आया, कोई आगे नहीं बढ़ा, आखिर में इसने गुस्से में आकर मेरा नबी जिस खैमे में था, मेरा नबी जिस घर में था, उस घर पर इसने तलवार मारी, नबी के घर पर हमला किया, मेरा नबी खैमे से निकला। एक सहाबी आया, आके कहने लगा या रसूल अल्लाह, आलमे जाहिलियत में मैं जंग में इसके साथ था, मैंने देखा 1000 का लश्कर इसके मुकाबले पे आया है, और इसने अपनी हिफाजत की खातिर ऊंट के 2 बच्चों को अपने हाथों में उठाया और उठाकर 1000 के लश्कर पर गालिब आ गया। मेरे नबी ने सुना, एक मर्तबा मेरे आका के जमाल नुमा चेहरे पर जलाल आया, सारे मजमे को नबी ने देखा और देख कर कहा, मन ले हाजिर कान कौन है जो इस कुत्ते के मुकाबले में जाए। मन ले हाजिर मैं जैसे नहीं मौसला दान नहीं, पूरा मौसला दान नारा नारा है नहीं। मेरे नबी ने कहा कौन है जो इसके मुकाबले पर जाए, इस कुत्ते के मुकाबले में जाए। कौन उठा? वही उठा जो हर जग में उठता था। नबी ने कहा अली बैठो, दूसरी मरतबा कहा मन ले हाजिर कान कौन है जो इस कुत्ते के मुकाबले पर जाए। फिर अली उठे, काली बैठो, मैंने हाथ जोड़कर कहा या रसूल अल्लाह, आपका इखलास पूरी दुनिया में मशहूर है, अल्लाह कुरान में कह रहा है लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, मेरे नबी का किरदार जमाने के लिए रोल मॉडल है, मेरा नबी का इखलास खुल्क अजीम पर फायज है। मैंने कहा या रसूल अल्लाह, आपका इखलास तो खुल्क अजीम पर है, फिर आज क्या हो गया कि आप अब को कुत्ता कह रहे हैं? आवाज आई, तूने देखा नहीं इसने मेरे घर पर हमला किया। नबी ने पैगाम भेजा कि देखो समझ लो, जो भी जिस जमाने में भी जिस वक्त भी नबी के घर पर हमला करे समझना कुत्ता है। आए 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 नारा है Amen.
पूछते होगे ना कितना प्यासा है शब्बीर वारसी, हर बात पे पानी पीता है, मैं पानी नहीं पी रहा हूँ, कुछ मनहूसों के जवाब दे रहा हूँ कि देखो शिया धूप फेंक कर पानी नहीं देते। हमला करना, उसने कहा नहीं तू हमला करना,
अली ने कहा अगर मैंने हमला कर दिया तो फिर तू हमला कर नहीं पाएगा, इसलिए कि मैं किसी और अबू का नहीं अबू तालिब का बेटा हूं। अबू तालिब, अबू तालिब, अबू तालिब का बेटा। अल्लाह अब आए अली, अब इसने हमला किया, जंगी जरेतरे दिखाए, क्या किया मनहूस ने, एक जरबत मारी, एक वार किया तलवार का और घोड़े के चार तालों को काट दिया। मेरे मौला ने एक बेजुबान जानवर को तड़पते देखा, जला लाया अली, हाय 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 हाय, क्या आलम होगा जब अल्लाह के चेहरे पर जला देगा, Yeah.
सब मिलकर का मजहर छोड़कर पीछे वाले ये बताओ तुम्हारा भी मौला अली है ना। अब पीछे वाले अभी सामने वाले छोड़ दो। नबी ने कहा क्या किया? काली सीने से उतरे और उतर के टहलने लगे। नबी ने कहा तो का या रसूल अल्लाह हमें फिक्र होने लगी। हमें फिक्र हो रही थी आका, हम बड़े फिक्रमंद थे। अगर दुश्मन पीछे से अली के ऊपर हमला कर देता तो ये तो कोई बात नहीं हुई। अली टहलने लगे, टहलने के बाद फिर हमला किया, फिर दुश्मन को मारा। अगर दुश्मन पीछे से अली पर हमला कर देता तो क्या होता? हमें तो बड़ी फिक्र हो रही थी। नबी ने उन लोगों को देखा और देख कर कहा हमला अली ने किया है, पूछ मुझसे रहे हो? हमला अली ने किया है, बुलाओ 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 अली को बुलाओ। अली को बुलाया गया। नबी ने अली को देखा, अली ने नबी को देखा। नबी ने कहा या अली, फिर उतरे, फिर टहलने लगे, फिर चढ़े, फिर हमला किया। मजे का है, मेरे मौला ने कहा या रसूल अल्लाह, आप तो जानते हैं कि अली की तलवार हमेशा अल्लाह की रजा की खातिर चलती है। मैंने उसके सीने तक का कच्चा कि अल्लाह की रजा की खातिर उसे मार डालू, मगर उसने मेरे शान में गुस्ताखी की। मुझे जलाल आ गया, मुझे गजब आ गया। मैं उसके सीने से उतरा, उतर के टहलने लगा ताकि मेरा जलाल ठंडा हो जाए और मेरे जलाल पर अल्लाह की रज़ा वाजिब आ जाए। जब अल्लाह की रज़ा वाजिब आ गई तो मैंने दोबारा हमला किया और उसे पीछे चीर दिया। नबी ने एक मरतबा सुना और मजमे को देखा और देख कर कहा सुनो सर पटो अली जिन इला यौम अल-हन्नक अब करो मिन इबादत सहर है। अली की आज हन्नक में तलवार की एक जरबत दोनों जान की इबादतों से अफजल है। जिसकी तलवार का एक बार दो जहान से अफजल हो उस अली का मुकाबला तके तके का मुल्ला करेगा। मैं भी जबरदस्ती का सती हूं नहीं, मेरी जान
मैं गुंगों के बीच तकरीर करता ही नहीं हूँ, इसलिए कि जिक्र उस अली का करता हूँ कि जिसका नाम गुंगा भी ले ले तो अल्लाह उसको भी जुबान दे दे। इनके बेटे सच्चे, इनकी बीवी सच्ची, इनका भाई सच्चा। अरे नहीं पहुंचा मेरा मलिमा, ये कौन लोग हैं? ये है सच्चे। अब वो मौलवी क्या जो अहले बैत की अज़मत को हज़म कर जाता है? मौलवी कहने लगा सच्चे तो हम भी। मैंने कहा तू भी सच्चा है, तुझसे बड़ा कौन सच्चा हो? सच बोल बोल के तो तुमने उम्मत को बांट दिया। कहने लगा नहीं नहीं, हमने तो कभी कभार सच बोला है, भूले भटके हम भी तो सच बोल देते हैं, तो सच्चे तो हम भी हैं। मैंने कहा तो का हम भी सच्चे, अहले बैत भी सच्चे, तो फिर हमारे सच्चे होने में और अहले बैत के सच्चे होने में फर्क क्या है? मैंने कहा वही फर्क है, कोई फर्क निजासत और तहारत में है, जो फर्क अंधेरे में और रोशनी में है, जो फर्क जुल्मत में और नूर में है, जो फर्क जमीन और आसमान में है, का क्या मतलब? मैंने कहा सिर्फ हम भी सच्चे, अहले बैत भी सच्चे, मगर हमारे सच्चे होने में और अहले बैत के सच्चे होने में बहुत बड़ा फर्क है। क्या फर्क है? हम कैसे सच्चे? जो हो जाए वो कह दे। अहले बैत कैसे सच्चे? जो कह दे वो हो जाए। तो जरा सजदे में क्या ढूंढ रहा है?
मुंह पे चमाटा मारते हुए नारा बताओ कि सबसे बेगैरत तो मजला था क्या लिखे कुछ में ऐसा नसीब फूल गया क्या लिखे कुछ में ऐसा नसीब फूल गया सहन से दामना अक्ल व शऊर छूट गया अब उनकी नस्ल में कैसे कोई हाल हुआ अलग को देख के चिंता ने कहा तो वो
हुजूर फरमाते हैं नमाज कबूल तो हर हालत में होती है। मेरे जाके पानी वाले अभी मत बांटो, रहने दो, मैं इस परिवार को कौसर पिलाना चाहता हूँ। नमाज कबूल तो हर अमल कबूल, नमाज रद्द तो हर अमल रद्द। अच्छा, इतनी बड़ी इबादत है नमाज, मगर मुझे इंसाफ से बताना मुसलमानों, पूरे कुरान में 114 सूरों में 30 पारों में 6666 आयतों में एक आयत भी मुझे दिखाओ कि अल्लाह ने कहा हो मैं नमाजियों के साथ हूं। नहीं पहुंचे, इसका मतलब है सबने नमाज नहीं पढ़ी है, वरना बोलते जरूर। अल्लाह ने एक जगह भी नहीं कहा कि मैं नमाजियों के साथ। अच्छा, नमाज के बाद है रोजा, पूरे कुरान में कहीं भी दिखाओ कि अल्लाह ने कहा हो मैं रोजेदारों के साथ हूं, कहीं भी दिखाओ अल्लाह ने कहा हो मैं हाजियों के साथ हूं। अच्छा, कुछ नहीं, कहीं यही दिखा दो कि अल्लाह ने कहा हो मैं मौलवियों के साथ हूं। कहने वाला ना, पूरे कुरान में अल्लाह ने कहीं नहीं कहा कि मैं नमाजियों के साथ हूं, मैं रोजा रखने वालों के साथ हूं, मैं हज करने वालों के साथ हूं। अल्लाह ने कहीं नहीं कहा कि मैं ज़कात देने वालों के साथ हूं। अल्लाह ने कहीं नहीं कहा कि मैं नमाज पढ़ने वालों के साथ हूं। वजह क्या है? अगर अल्लाह कह देता कि मैं नमाजियों के साथ हूं, तो 1400 बरस के बाद आज हम फैसला नहीं कर पाते कि कर्बला में अल्लाह किसके साथ था। आए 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 आए, इसलिए कि नमाजी यहां भी थे भाभी, रोजेदार यहां भी थे भाभी, हाजी यहां भी थे भाभी। अल्लाह ने भी एक पॉलिसी में एक जुमला था, इन्नल्लाह मासाबरीन, मैं सब्र करने वालों के साथ। इसलिए कि कर्बला में नौवे बशर के तारे हैं हुसैन,
इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर और पुकारेगी हमारे से। आज जिसको देखो वो कह रहा है हम हुसैन से चाहने वाले हैं, क्या कुर्बानी पेश कर दी। तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिली। तुम आए हो ना यहां पर, तुम्हारे छोटे छोटे बच्चों को लेकर आए हो। मेरी माए बहने आ गई अपने साथ अपनी छोटी छोटी बेटियों को लेकर आई है। औलाद वालों पता है जब कोई बाप अपने घर से बाहर जाता है ना तो बेटी बाप का दामन पकड़ कर कहती है बाबा जा रहे हो बाबा, बाबा वापस कब आओगे। बाप कहता है बेटा थोड़ी देर में आ जाऊंगा। हाँ दादा रे करबला में भी एक बेटी ने अपने बाबा से पूछा था बाबा वापस कब आओगे। कहते हैं हुसैन जब के चले बाजे दोपहर रहे न था कोई जो संभाले रटा भिखोसन। हुसैन चुपके खड़े थे झुकाए गर्दन को, सकीना था मैं खड़ी थी हवा के दामन को, नासना था कोई शाहे करबलाई को, खबर बहन ने किया था सवार भाई को। हुसैन घोड़े पर सवार हुआ। अदादारो रोने में कभी मत करना, और जिनके आंखों में आंसू ना आए ना वो अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी जरूर मांग ले, इसलिए कि अल्लाह जिनसे नाराज रहता है उनके आंखों में हुसैन के वक्त के आंसू नहीं देता। हुसैन नाना के घोड़े पर सवार, नाना के दुर्जना मुझे मैदान की तरफ ले चल। अदादारो सुनोगे दुर्जना आगे नहीं बढ़ा। हुसैन ने दूसरी मरतबा कहा नाना के बुलबुल मुझे मखदल की तरफ ले चल, घोड़ा आगे नहीं बढ़ा। हुसैन ने एक मरतबा सुलझना के बाहों में बाहें डाल दी। हुसैन कहने लगे नाना के सुलझना आज जब सबने मेरा साथ छोड़ दिया तू भी मेरा साथ छोड़ देगा। अदादारे सुनोगे सुलझना ने गर्दन हिलाई, एक मरतबा पैरों की तरफ दिखाया, सदके में तुम बार, अरे रात
से किया हुआ वादा निभाना है। बेटी हुसैन की थी ना, एक मर्तबा बाप का चेहरा देखा, देख कर कहने लगी बाबा जाना चाहते हो बाबा, ठीक है बाबा मैं रास्ता नहीं रोकूंगी बाबा, मगर जाते जाते बाबा सकीना की एक ख्वाहिश पूरी करते हुए जाओ बाबा। अल्लाह तारे इंसाफ से बताना, जब कोई बेटी अपने बाप से कुछ मांगती है ना, बाप का दिल जाता है चले जा निकाल कर रख दे, मगर हाँ ये करबला का गरीब सकीना कह रही थी बाबा एक ख्वाहिश पूरी कर दे। हुसैन ने कहा सकीना इस मोहब्बत में तेरा गरीब बाबा तुझे क्या देगा। जिनके आंखों में आंसू नहीं माफी मांगे अपने गुनाह की, अल्लाह नाराज है ऐसे लोगों से जिनके आंखों में अपने हुसैन के आंसू नहीं। हाँ दादा लो एक मरतबा बेटी हुसैन की थी, हुसैन का चेहरा देखा, देख कर कहा बाबा परेशान क्यों होते हो बाबा, सकीना पानी नहीं मांगेगी बाबा। जैनब ने शहजादी ने अपने हाथों में पानी का प्याला लिया।